तीन ऐसी अजीब गरीब चीज है जिन्हें पूरी दुनिया में 1% से कम ही लोग कर पाते हैं और जो भाई लास्ट में वो तो आपका होश ही उड़ा देगा। लेकिन उससे पहले पिछली वाली वीडियो को 29,000 से ज्यादा लोगों ने लाइक किया था और उन सभी को कुछ न कुछ गुड न्यूज जरूर मिला था। जैसे किसी को चॉकलेट की दुकान पे 2,000 की नोट मिली तो किसी को उसके पापा ने स्मार्ट वॉच दिला दी और एक भाई को तो मैनेजर के पोस्ट पे प्रमोशन मिली। तो गाइस अगर आप इस वीडियो को लाइक करते हो तो आपको भी 24 घंटे के अंदर कुछ न कुछ गुड न्यूज जरूर मिलेगी। तो भाई गुड न्यूज का सवाल है, बस एक क्लिक ही तो करना है, तो जल्दी से क्लिक करके इस वीडियो को लाइक करो। नंबर 1, इसमें आपको अपने हाथ के 5 उंगलियों को कुछ इस तरह से मोड़ कर टेबल पे रख लेना है। फिर आपको अपने थंब अप फिंगर को ऊपर उठाना है। उसके बाद आपको अपने इंडेक्स फिंगर को ऊपर उठाना है। फिर आपको लिटिल फिंगर को ऊपर उठाकर आपको रिंग फिंगर को ऊपर उठाने की कोशिश करना है और आप ये नहीं कर पाए होंगे क्योंकि ये भी दुनिया में सिर्फ 1% लोग ही कर पाते हैं। नंबर 2, इसमें आपको अपने हाथ को गाल पे रख के कुछ इधर से जमीन पे लेट जाना है। फिर अपनी दोनों हाथों को एक एक करके अपने शरीर के पीछे कर लेना है और अपने शरीर को बैलेंस करके ऊपर उठना है और आप भी नहीं कर पाए होंगे क्योंकि ये भी दुनिया में सिर्फ कुछ ही गिने चुने लोग कर पाते हैं और आप कर लेते हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। नंबर 3, इसमें आपको अपने अंगूठे को कुछ इधर से मोड़कर हाथ के पीछे करना होता है और आप भी मेरी तरह नहीं कर पाए होंगे क्योंकि ये भी दुनिया में सिर्फ 1%